स्टार्टिंग में ये क्या है, एम्बुलेंस। आज हम बनाने वाले हैं एम्बुलेंस के अलग अलग पार्ट से पूरी की पूरी एम्बुलेंस, जहाँ पे जिसमें बीमार लोगों को लेके जाते हैं। तो यहाँ पे एम्बुलेंस के अलग अलग पार्ट्स, लेकिन ये तो जुड़े ही नहीं हुए, तो एम्बुलेंस बनेगी कैसे और हमारी एम्बुलेंस चलेगी कैसे। चलो एम्बुलेंस के पार्ट्स बनाते हैं, वाह मजे आएंगे। तो ये क्या है, ये इसके ऊपर लगा दिया, हेडलाइट्स है ये। टायर कैसे लगेंगे, टायर लगाने हैं, लेकिन टायर लगाएंगे कैसे, टायर तो लग ही नहीं रहे। इसका मतलब पहले कुछ और लगाना है। हाँ टायर लग ही नहीं रहे, चलो कुछ और लगाते हैं। ये फ्रंट मिरर भी नहीं लग रहे, बैक मिरर भी नहीं लग रहा, ये क्यों हो रहा है ऐसा। चलो देखते हैं, अभी हम यहाँ पे हेडलाइट्स लगा के देखते हैं। वाह हेडलाइट्स लग गई, चलो दूसरी हेडलाइट लगाते हैं। अरे ये भी लग गई। अब हम सीट लगाते हैं, सीट भी लग गई एम्बुलेंस पे बैठने के लिए, अभी भी मिरर नहीं लग रहा। अब क्या करें, अब हम इसका पीछे का हिस्सा लगाते हैं जिसमें हम बीमार लोगों को बिठाएंगे। अभी हम पीछे का गेट बंद कर देते हैं। अभी यहाँ पे हम क्या है, ये अभी भी नहीं लग रहा क्योंकि वहाँ पे क्या है, अभी हमने स्टीयरिंग नहीं लगाया, तो अभी हम वो लगाएंगे। ये हमने लगा दिया, लग जा लग जा लग जा, वो गद्दा बच्चा। ये हमने मिरर लगा दिया, ये हमने इस साइड वाला मिरर लगा दिया। अब हम इसके टायर लगाएंगे, इस साइड वाले टायर लगा दिए, दूसरी साइड वाले टायर लगाएंगे। हमारी एम्बुलेंस तैयार है। तो चलो अब हम चलते हैं अपनी एम्बुलेंस में पूरे शहर का चक्कर लगाने और देखने कहीं कोई बीमार तो नहीं है। तो चलो पी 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 पो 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 पो। अरे वाह, हमें तो पॉइंट्स भी मिल रहे हैं, हमें तो स्टार्स मिल रहे हैं, मजे आएंगे, खूब सारी चीज खाएंगे इनसे। अरे ये क्या हुआ, चलो चलो चलो, रुक क्यों गए तुम, चलो अभी हमें पूरा शहर देखना है। अरे वाह, चीज खाने के पैसे मिल रहे हैं, मजेदार चीजें खाएंगे, खाना खाएंगे, गोलगप्पे खाएंगे, पिज्जा बर्गर खाएंगे, चाउमीन भी खाएंगे। अरे ये क्या, कोई है जिसको चक्कर आ रहे हैं, हमें इसकी मदद करनी होगी। वो हम उसके पास जाते हैं और देखते हैं कि उसको क्या हुआ, उसको चक्कर आ रहे, चलो उसको गाड़ी में बिठा लेते हैं। जू, ये जू करके क्या है, एम्बुलेंस में चला गया। अभी इसका हम डॉक्टर से इसको ठीक कर देंगे और ये बाहर आ जाएगा हम इस ठीक होने के बाद। अरे आ गया, वो ठीक हो गया, वाओ वो कूद रहा है, बल्ले बल्ले बल्ले। हमने एक पेशेंट को ठीक कर दिया, हमारा काम पूरा हुआ। चलो हम चलते हैं, बाय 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 बाय। अभी हम चल रहे हैं, चलो चलते हैं हॉस्पिटल की तरफ। अगर कोई रास्ते में मिलता है तो उसको भी ठीक कर देंगे, वरना हम हॉस्पिटल पहुंचने वाले हैं। चलो चलो पी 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 पी। अरे खूब सारे पैसे मिल रहे हैं, वाओ प्राइज, हमें प्राइज भी मिला, बल्ले बल्ले। चलो चलते हैं आगे, पी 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 पी। ये हम हॉस्पिटल पहुंचने वाले। अरे खेत में क्या लगा है, सनफ्लावर जैसा लग रहा है। अरे खेत तो पीछे छूट गए, ये कैसे पौधे लगे, अजीब अजीब कटिंग। वाओ हम हॉस्पिटल पहुंच गए, हम हॉस्पिटल पहुंच के चैनल को सब्सक्राइब कर ले रहा हूँ। कमेंट में बताना कैसा लगा हमारा ये ट्रिप।